नमस्कार दोस्तों, चलिए आज एक मजेदार कहानी सुनते हैं। किसी जंगल में भासुरक नाम का एक बहुत ही शक्तिशाली और क्रूर शेर रहता था। वह अपनी भूख मिटाने के लिए रोजाना कई जानवरों का शिकार करता था। जंगल के जानवर उससे बहुत डरे हुए थे। एक दिन सभी जानवर मिलकर शेर के पास गए और बोले, महाराज, आप रोज इतने जानवरों को मार देते हैं जबकि आपको सिर्फ एक ही जरूरत होती है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो जल्द ही जंगल खाली हो जाएगा। हम प्रस्ताव देते हैं कि हम खुद रोजाना बारी बारी से एक जानवर आपके पास भेजेंगे। इससे आपको शिकार की मेहनत नहीं करनी होगी और हम भी शांति से जी सकेंगे। शेर मान गया, लेकिन उसने चेतावनी दी कि अगर किसी दिन शिकार नहीं पहुंचा तो वह सबको मार डालेगा। दिन बीतते गए और एक दिन एक नन्हे खरगोश की बारी आई। वह खरगोश छोटा था पर बहुत बुद्धिमान था। उसने सोचा, मरना तो है ही, तो क्यों न कोई तरकीब अपनाकर इस दुष्ट शेर को खत्म कर दिया जाए। वह जानबूझकर शेर के पास बहुत देर से पहुंचा। भूख से बेहाल शेर गुस्से में लाल पीला हो रहा था। जैसे ही उसने खरगोश को देखा, वह दहाड़ा, एक तो तुम इतने छोटे हो, ऊपर से इतनी देर से आए हो। मैं अभी तुम्हें मारकर बाकी सबको भी खत्म कर दूंगा। खरगोश ने हाथ जोड़कर कहा, महाराज, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। मैं तो रास्ते में आ ही रहा था, लेकिन मुझे रास्ते में एक दूसरा शेर मिल गया। उसने दावा किया कि वही इस जंगल का राजा है। उसने मेरे साथ आए 5 अन्य खरगोशों को खा लिया और मुझे आपको ये बताने के लिए भेजा कि असली राजा वही है। अपनी शक्ति के घमंड में चूर भासुरक ने दहाड़ते हुए कहा, कौन है वह? मुझे उसके पास ले चलो। खरगोश उसे एक गहरे कुएं के पास ले गया और बोला, महाराज, वह दुष्ट इसी किले कुएं के अंदर छिपा है। शेर ने कुएं में झांका। उसे पानी में अपनी ही परछाई दिखाई दी। उसने सोचा कि यह वही दूसरा शेर है। गुस्से में आकर वह उस पर दहाड़ा तो कुएं से प्रतिध्वनि इको आई। भासुरक को लगा कि दूसरा शेर भी उसे चुनौती दे रहा है। बिना सोचे समझे भासुरक ने उस दुश्मन पर हमला करने के लिए कुएं में छलांग लगा दी। कुआं गहरा था और वह डूबकर मर गया। खरगोश खुशी खुशी जंगल लौटा और सभी जानवरों को ये खुशखबरी सुनाई। बुद्धि बल से बड़ी होती है। शारीरिक ताकत की तुलना में बुद्धि और चातुर्य से बड़े संकट को टाला जा सकता है। आपको कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना न भूलें।